कौन सी धनराशि साधारण ब्याज से 5 वर्षों में 520 और 7 वर्षों में 568 हो जाएगा? तो देखिए 7 वर्ष में ये कितना हो जाएगा 568 और 5 वर्ष में कितना आ जाएगा 520। इसको घटाएंगे तो देखिए 2 वर्ष का भी आ जाएगा, कितना आएगा घटाएंगे तो आप बोलेगा कि 48 आएगा। तो 1 वर्ष का कितना आएगा तो 24 आएगा। तो 5 वर्ष का कितना आएगा 24 पंचे 120। तो ये इसमें से 5 वर्षों का ब्याज घटा देंगे तो कितना होगा, तो मूलधन बचेगा कितना 400। यही मेरा आंसर।